क्या आपने कभी नोटिस किया है कि अमेरिका के लॉन्ग हॉल ट्रक्स सर्दियों की रातों में लगभग कभी भी इंजन ऑफ नहीं करते? पहली नजर में लगता है कि शायद ड्राइवर्स को फ्यूल कॉस्ट की परवाह नहीं, या फिर वहाँ डीजल बहुत सस्ता होगा, लेकिन सच्चाई इससे कहीं ज्यादा गंभीर और चौंकाने वाली है। असल वजह यह है कि ड्राइवर पूरी रात उसी ट्रक के अंदर सोता है। अमेरिका के बहुत से हेवी ट्रक्स में कैबिन का हीटर कोई अलग इलेक्ट्रिक सिस्टम नहीं, बल्कि सीधे इंजन कूलेंट से चलता है। जब तक इंजन ऑन रहता है, कूलेंट का टेम्परेचर 70 to 80 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहता है और कैबिन में जान बचाने लायक गर्मी रहती है। लेकिन जैसे ही इंजन बंद हुआ, हीट का सोर्स तुरंत खत्म। बाहर अगर -10 डिग्री सेल्सियस या -20 डिग्री सेल्सियस हो तो कुछ ही मिनटों में कैबिन इंसान के लिए खतरनाक ठंड में बदल सकता है। ऊपर से इंजन बंद होने पर डीजल फ्यूल लाइंस के जमने का खतरा रहता है, जिससे अगली सुबह इंजन स्टार्ट भी ना हो पाए। हाँ, कुछ मॉडर्न ट्रक्स में APU या डीजल हीटर्स होते हैं, लेकिन हर ट्रक में ये सुविधा नहीं होती। इसलिए कई ड्राइवर्स के लिए इंजन चालू रखना कोई आदत नहीं, बल्कि सबसे सुरक्षित